हेलो दोस्तों, नमस्ते प्रणाम। आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद कर रही हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अच्छे से होंगे दोस्तों। और मैं आप सबको दिखा रही हूँ कितनी ही प्यारी जगह है। देखिए, बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ पे। और धूप बहुत ही ज़्यादा है, अगर धूप नहीं होती तो बहुत ही अच्छा लगता। और देखिए, ट्रैक्टर भी चल रहा है यहाँ पे, ट्रैक्टर की आवाज़ आ रही है। और बहुत ही सुंदर जगह है। देखिए, बहुत ही प्यारी लग रही है। बहुत ही सुंदर जगह है। केलवा के लंबा चौड़ा पात, घावा दे कोई तोड़ ना पावे। केलवा के लंबा चौड़ा पात, घावा दे कोई तोड़ ना पावे। सोने की थाली में जीवना परोस्यों, जीवना परोस्यों हो, जीवना परोस्यों। जेवैना ननद ननदोइया, ननद जी के भैया, घावा दे कोई जेवैना पावे। केलवा के लंबा चौड़ा पात, घावा दे कोई तोड़ ना पावे। केलवा के लंबा चौड़ा पात, घावा दे कोई तोड़ ना पावे। झझरे गेड़ुआ गंगा जल पानी, झझरे गेड़ुआ गंगा जल पानी। घूटई ननद ननदोइया, ननद जी के भैया, घावा दे कोई घूटई ना पावे। केलवा के लंबा चौड़ा पात, घावा दे कोई तोड़ ना पावे। आप सबको मेरी गीत कैसे लगी? आप अच्छी लगे तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। और देखिए, बांस का पेड़ है और कितना ही हरा भरा, बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ। और बहुत ही अच्छी जगह है, छाया है। और मैं आप यहाँ आई हूँ, देखिए वीडियो बना रही हूँ और दिखा रही हूँ आप लोगों को। देखिए कितना ही प्यारी जगह है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। बीच में तालाब है, देखिए नज़ारा यहाँ का, लोकेशन आप लोग। बहुत ही प्यारी जगह है। देखिए, आम और गुड़हल का पेड़ है, बहुत ही अच्छी लग रही है। आप लोग वास्तव में कमेंट करके ज़रूर बताना मेरी ये वीडियो आप लोग को कैसे लगी। आप सभी से राधे राधे, जय माता दी, हर हर महादेव।